मेरा नाम है अरविंद। तो गाइज आज हम खेलने जा रहे हैं ग्रैनी चैप्टर 2। तो गाइज देखो ये बूढ़ी अम्मा को कैसे। सो गाइज चलो खेलते हैं। सो गाइज मैं नॉर्मल नहीं इजी करने वाला हूँ। बस नहीं, बहुत नहीं, ठीक है बहुत नहीं खेलेंगे। चलो भाई कसम से बोल रहा हूँ, डर लगता है। ग्रैंडपा एक ही रखेंगे। चलो भाई थोड़ा मतलब पहली बार खेल रहा हूँ, मतलब थोड़ा ये हो जाने दो, हाथ में आने दो ये गेम, फिर मैं दोनों में खेलूँगा। रेस स्टार्ट करते हैं। शुरू होने वाला है डे 1। तो गाइस मैं पहले बता देता हूँ कि मुझे डोर एस्केप, हेलीकॉप्टर एस्केप या बोट एस्केप, जो जल्दी चीज़ें मिलेंगी ना वो कर लूँगा, मतलब कोई डिसाइडेड नहीं है भाई। तो हम घर में हुए हैं ग्रैनी के। तो गाइस ये मेरे पापा है। ये मेरे भाई को बोल रहे क्योंकि पढ़ाई नहीं करता है मेरा भाई, इसीलिए। लेकिन मेरा भाई बहुत, देखो पापा बोल रहे कि संस्कृत का एग्जाम है भाई को। भाई हटो भाई। भाई चलो स्टन गन मिल गई। अब ग्रैंडपा को ऐसा मुंह तोड़ जवाब दूंगा भाई साहब। चलो देखते हैं कहाँ है भाई। मेरी पहले से ही फटी हुई है। ओ डराओ मत। आजा ग्रैंडपा आ जाओ। ग्रैंड ग्रैंड ग्रैंडपा, ग्रैंड मेरे पास जाओ ना ग्रैंडपा। ग्रैंडपा आ जाओ। आ गया बुढ़ा। आजा बुढ़े। कैसा मजा आ रहा है। तू तेरे पास सिक्योरिटी की कोई जरूरत नहीं, तू छोड़ छोड़। अबे भाई साहब ये मुझे सिक्योरिटी नहीं की, देखा इसकी ऐसी की तैसी। भाई ले ले। अरे भाई इसको सिक्योरिटी की कैसे लूँ। हाँ आ गए हाथ में। आजा भाई साहब। तो गाइस मिल गई हमारी सिक्योरिटी की। भाई एक बार रीलोड कर लेता हूँ अपनी गन को। भाई मैं इतना स्लो खेल रहा हूँ क्योंकि मैं पहली बार खेल रहा हूँ भाई। ये गेम कभी नहीं खेला है मैंने सिर्फ वीडियोस देखी है इसकी, इसलिए मुझे सिक्योरिटी की वो सब पता है। सो गाइस मैं ट्राई करने वाला हूँ हेलीकॉप्टर एस्केप। पता है थोड़ा डिफिकल्ट है नए कमर्स के लिए, लेकिन वी विल ट्राई आवर बेस्ट। चलो देखते हैं। बेहटे नहीं, पीस ऑफ पिक्चर। भाई क्या हुआ। कौन था। अरे भाई साहब। भाई अगर वेपन की मिल गई ना काम इजी होगा। अबे यार पैडलॉक की क्या करूंगा मैं। डोर एस्केप में काम आएगा ना। रेंज चाहिए होगा मुझे। रेंज यहाँ पे भी नहीं है। एक बार ना ग्रैंडपा को सुला देता हूँ भाई, उस जाग गया होगा बुढ़ा। इधर चल। सो गाइस थोड़ा देर ग्रैंडपा का इंतजार करते हैं। सो गाइस ग्रैंडपा आ गया ऐसा मुझे लग रहा है। सो गाइस आ गया है लग रहा है मुझे।
नहीं भाई सुला देता हूँ एक बार, तो भी क्यों रिस्क लेना इसकी। भाई टाइम पास हो गया, ग्रैंडपा की ऐसी की तैसी भाई। कहाँ है बे बुड्ढे, बे बुड्ढे आ गए थे बुड्ढे। अब क्या क्या देखेगा, बोल। देख रहा है ना तब से बुड्ढा। हट, इतना मारूंगा ना, एक बार भी नहीं मरूंगा, ऐसा मारूंगा तुझे। गाइस गाइस मजाक था, लेकिन गाइस वी शुड प्ले सीरियस। भाई रेंच मिल जाएगा तो काम आसान हो जाएगा भाई। डक्ट टेप, भाई डक्ट टेप मिल चुका है हमें। भाई रेंच कहाँ मिलेगा? यहाँ पे होता है। ओ भाई चलो, पीस ऑफ पिक्चर मिल गया, हम ऊपर जाते हैं। चलो भाई मैं ऊपर जाके वो गेट भी खोल दूंगा और फिर गेम इजी हो जाएगा अपने लिए। लेकिन तो भी एक बार ग्रैंडपा को सुलाना तो पड़ेगा ही ना भाई, नहीं तो वो बाद में परेशानी देगा। भाई ग्रैनी रहती थी ना, बहुत मुश्किल होता था, क्योंकि अगर मतलब ग्रैंडपा तो बहरा है, उसको वो कुछ भी सुनाई तो नहीं देता है, लेकिन ग्रैनी अगर ये आवाज़ सुनती थी ना, पक्का मारने आ जाती, पक्का भाई, कसम से बता रहा हूँ। भाई अपनी स्टन गन, हाँ इधर ही है, सुलाता हूँ और एक बार ग्रैंडपा को। वाह कितना सही खेल रहा हूँ आज मैं। नहीं नहीं गाइस, उधर से भी ग्रैंडपा आता है, इसलिए मैं इधर ही रुकूंगा, वहां से आएगा तो इधर से पटाखा बजाएंगे उसको। कहाँ यार भाई, बहुत टाइम पास होगा अभी। एक्सक्यूज मी। अबे ग्रैंडपा, अबे केकड़ा है यार। अबे नहीं यार, मुझे डर लग रहा है, स्टन गन है तो भी डर लग रहा है, मतलब इधर से आके वो। कहाँ है यार ग्रैंडपा? अबे ग्रैंडपा तेरी ऐसी की तैसी भाई, कहाँ गया, मर गया। इधर भी नहीं है, फिर कहाँ मिलेगा यार? इधर होगा शायद से। पे बुढ़ा अभी नहीं है। मैं तो सुला के जाऊंगा भाई। इन शॉप प्रमोटर काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट, क्योंकि this is a अरे very अरे अरे personalized बुढ़े kind of a साले। category, so to say. So either the dealer is going to be extremely knowledgeable and he is going to push it, or somebody from our side has to kind of do it. So we have hands in terms of MDIs. If we are able to build up the कैसा लग रहा capability, है? we don't have हे to do बुढ़े, it at 10-15 outlets, but at least the बुढ़ा साला। selected set of outlets, if we can kind of do that interaction, I think it might सो गाइस चलो, give us हम a better ऑलमोस्ट insights, नहीं नहीं, better ये understanding, गैसोलीन कैन है and then अभी we भी might ना। be able to do रुको a better रुको मैं job. देखता हूँ। भाई साहब क्रोबार है भाई, क्रोबार। भाई शायद से उधर ही होगा, इधर मोस्टली होता है। कहाँ मिलेगा? हट भाई, मेरी किस्मत एकदम खराब है भाई। अबे भाई रेंच मिल गया, रेंच मिल गया, पर अभी कोई काम नहीं है यार इसका। इसका काम था वो तो हो गया। हेलीकॉप्टर मैनुअल मेन। आज कितना सही खेल रहा हूँ ना यार मैं। मेरी पहली गेम की वीडियो, सॉरी सॉरी। लेकिन भाई अभी जो भी कलेक्ट किया है वो लगा देते हैं भाई। डक्ट टेप मुझे पता है कहाँ है, नीचे So this ग्राउंड this फ्लोर needs पर। to happen simultaneously with the launch.
It cannot चलो happen. Yeah, it cannot happen. Maybe say after some time in the launch, because दूसरा then you पिक्चर will भाई, इधर वेपन lose की the है क्या? entire rhythm and the ओ भाई momentum which वेपन we की, might नाइस। create. चलो भाई इतनी आसानी से चीज़ें मिल रही है आज। मतलब गेम्स के वीडियो में कभी लक हो तो आसानी से मिल जाती है भाई। जैसे टेक्नो गेमर्स उज्जवल भैया, फिर मितलेश भैया। ये लगा देते हैं। चलो ये खुल गया भाई। अभी मेरी स्टन गन लेके आता हूँ मैं। स्टन गन मिल गई। चलो ऊपर। गाइज एक्चुअली मेरे पास पीसी वो सब नहीं है GTA जैसे गेम्स खेलने के लिए, इसलिए मैं फ़ोन पर खेलूँगा। थोड़े मतलब बाद में खरीदूँगा पीसी वो सब। अबे भाई हट भाई, डर लग रहा है। मिल गया। चलो चलो भाई, ये अभी हमें ग्लास फ्यूज चाहिए होगा। देखो ग्लास फ्यूज पहले, नहीं भाई पहले देख लेते ग्रैंड का है क्या, क्योंकि वो केकड़ा इधर ही चेक करने आता है CCTV और सब, इसलिए बता रहा हूँ। इसकी ऐसी की तैसी। चल नहीं हो भाई। चलो अब हमें हेलीकॉप्टर की चाहिए, गैसोलीन कैन चाहिए। चलो भाई थक गया भाई। कर देखते हैं अपना शाही हेलीकॉप्टर। ओ भाई ये हेलीकॉप्टर की ऐसी हालत कर दी है लोगों ने। ओ भाई मारो मारो मुझे, वो कह रहा होगा। देखता केकड़ा है कि केकड़े। गाना गाना मत बजाइयो तू। इधर आ। अबे गाना बजा के कहाँ मर गया? तेरी ऐसी की तैसी। नाटके है ना तेरे में बहुत, नाटके है ना। गाइस एक्चुअली मैं मराठी हूँ, आपको पता होगा। पता है तो बता देता हूँ। क्या चाहिए? और हाँ डक्ट टेप गाइस, डक्ट टेप मेन हमारा डक्ट टेप से काम है। इधर से जाएंगे। चलो लेटा है देखो भाई। गैसोलीन कैन कहाँ मिलेगा और हेलीकॉप्टर की? भाई शायद इधर क्रोबार है, उसका ही होगा काम। इधर से क्यों भाई, शॉर्टकट से जाएंगे अपन। इधर भाई क्या है? अबे यार हाँ, कटिंग प्लेयर से मुझे ये मिल सकता है, ऊपर कट कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए ये चाहिए होगा ना। तो गाइस मारते पटाखा। भाई ये गेम थोड़ा आसान होता जा रहा है मुझे। अगर इधर गैसोलीन है तो हेलीकॉप्टर की मिल गई ना, थोड़ा गेम आसान हो जाएगा मेरे लिए। मुर्दा बाहर आएगा।
अबे बोलो भाई, एक मिनट. वो स्टेयरिंग व्हील का क्या करूँगा मैं? कहाँ मिलेगा यार ये? अबे वो पटरी मिलेगा। तब मैं तो सामने खेल के दिखाना ग्रैंडपा। कहाँ मिलेगा ग्रैंडपा? इधर देख देख के देखो। सो रहा होता है हमेशा इधर ही। भाई साहब, कहाँ? Sure, sure. भाई मेरे को कसम से डर लग रहा, कसम से, माँ कसम, मेरी एकदम छाती फूट गई, एकदम आया, कसम से। अबे यार वो केकड़े को भी मारने का अभी। हेलीकॉप्टर की चाहिए यार। इधर यहाँ रेंज देखो। इधर से आई थिंक कुछ तो हाँ पानी चले जाएगा। अबे भाई पटरी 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 पटरी। रुक, तेरी ऐसी की तैसी गन्नी लेके आके ठोक दो इसको। ग्रैंडपा जिंदा हो गया होगा। Thank you so much. अभी
तो पक्का नहीं हिलूंगा, ग्रैंडपा को मार के ही जाऊंगा। थोड़ा रुको, खाना बचा तो फिर नाचते हुए आएगा। कहाँ पे? हाँ, मर गया यार। अबे भाई भाई मेरे सामने था वो। हट तो भाई हट। रुको, मैं बुड्ढे को मार देता हूँ। इसके ऐसे की तैसी भाई साहब। ऊपर मेरी गन रखी है भाई, इसको होने से पहले ठोकूंगा भाई इसकी। भाई उठ जा। कहाँ पे केकड़े? केकड़े देख, ऊपर जा रहे बुड्ढे, तेरा कोई काम नहीं। क्या पीछे मत देखो, पीछे नको देखो भाई। गन का इसकी हट। एमो खा गया मेरी। हट सांड। क्या है बे? मेरे को घूर दे, मेरे को घूर दे। जब ओके भाई, सेफ किया। जब भाई कितना चिल्ला रहा है, ग्रैंडपा आ जाएगा। चलो देखते हैं, सेफ्टी से कुछ तो मिलना चाहिए भाई। गैसोलीन भाई। हाँ, शॉर्टकट वे पकड़ता हूँ अभी भाई। सिर्फ मुझे ये चाहिए, हेलीकॉप्टर की, फिर काम आसान। कुछ तो होगा। अबे यार, हैंड व्हील। तो गाइस, यस, हो गया काम तमाम। मतलब ग्रैंडपा का यार, मारा नहीं भाई, कुछ भी मत सोचो। एकदम शॉर्टकट वे से जाऊंगा ना। देखता हूँ पहले है कि नहीं। अपने भाई का आइडिया है, पटाखा बजाते इसको।
चलो चलो। भाई कितना गंदा है ये, इसमें ना आते ये लोग। ये देखो टॉयलेट पेपर, कहाँ मर गया भाई। भाई जल्दी खोल। हट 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 हट। ये देख रहा है, आवाज कर रहा हूँ तेरे लिए। उनका पता है आएगा, इसलिए रेडी रखा। 2 मिनट के लिए सीधा निकलो। हेलो, खाना खा रहे हैं? खाना खाते? पापा 5 मिनट। बेटा खाना खाते? अरे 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 खाना खाते? बाबा मुद्दाम करू नको जा काय- व्हिडिओ काय- मी मारतो का तुला पाय? अरे खाना खाते? अरे अरे बाबा आलू की गोभी की भाजी, पोळी नहीं भात, और फिर गाइस क्या नहीं है, मेरे वो क्या पापा है, गाइस आप वो सीरियसली मत। सांबर खा भाई। पापा जाओ ना। कहाँ है पापा? अबे भाई हेलीकॉप्टर की कहाँ मिलेगी? इधर मिलेगी। जय श्री राम। यस भाई चलो, भागो भागो भागो। भाई हो गया हमारा एस्केप समझो ऑलमोस्ट। भाई अंदर है क्या ग्रैंडपा? भाई भरोसा नहीं इसका। भाई चलो भागो भागो भागो। भाई सब कुछ डन है अपना। जय बजरंग बली। चलो चलो गाइस, एस्केप डन। हाश भाई हाथ दुख रहे हैं भाई, कंट्रोल्स कर करके। क्या हुआ, उड़? हाँ भाई उड़ रहा है। चलो बाय ग्रैंडपा, थैंक यू। हाँ घर में रखने के लिए खाना दिया, क्या पता। चलो तो गाइज इसी के साथ हमारी वीडियो यहाँ पर ही शुरू होती है। तो गाइज आपको आज की वीडियो बंद होती है, सॉरी गाइज, बंद होती है। तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू गाइज।